सरहद ग्लोबल स्कूलच्या इमारतीमध्ये आज उद्धव ठाकरे यांच्या हस्ते संगीतकार स्वर्गीय श्रीकांत ठाकरे म्युझिक स्टुडिओचे उद्घाटन करण्यात आले याप्रसंगी संस्थेचे संस्थापक संजय नहार तसेच शिवसेना नेते संजय राऊत वसंत मोरे व शाळेचे सर्व शिक्षकवृंद उपस्थित होते या उद्घाटन प्रसंगी संस्थापक संजय नहार यांनी कश्मीरी मुलांसाठी करत असलेल्या उपक्रमाबद्दल माहिती दिली व बाळासाहेब ठाकरेंनी या शाळेला कॉम्प्युटर दिल्याची आठवण सांगितली उद्धव ठाकरेंनी देखील शिवसेना सदैव तुमच्या पाठीशी राहील काय हवे ते सांगा सडळ हाताने मदत करू तुम्ही या स्टुडिओच्या माध्यमातून माझ्या काकांच्या आठवणी आज जागृत केल्या त्याबद्दल धन्यवाद दिले तसेच सदर स्टुडिओ संदर्भात मजर सिद्दीकी यांनी कसे काम चालणार आहे त्याबद्दल स्वतः माहिती दिली नमस्कार आपण आलेलो आहोत गुजर निंबळकरवाडी या ठिकाणी ही जी सरहद शाळा आहे संजय नहार याचे संस्थापक आहेत नी, काहीतरी देने देण्याचा प्रयत्न के लिए आज जे केलेलं स्टूडियो त्याबद्दल के लिए सर आपलं नाव नाम का मेरा नाम मजहर है और मैं सरहद संस्था से हूँ और सरहद म्यूजिक जिस जो सरहद संस्था का सरहद म्यूजिक एक अभिन्न अंग है उस सरहद म्यूजिक का मैं ऐस ए डायरेक्टर काम करता हूँ इस स्टूडियो से आपको क्या कैसे आप कलाकार तैयार करने वाले क्या करने वाले हैं उसके बारे में थोड़ा सा बताओ एक्चुअली जो हमारा काम है हमारा एक्चुअली सरहद का जो मेन मोटिव है देश को जोड़ना जैसे हाँ सरहद जो है बॉर्डर एरियाज़ के बच्चों के लिए काम करते हैं तो हमारा म्यूज़िक स्टूडियो का मेन उद्देश्य ये है कि जितने भी बॉर्डर एरियाज़ के बच्चे हैं तो उनको उनको सपोर्ट करना म्यूज़िक के ज़रिए प्रमोट करना प्लस म्यूज़िक uh, के ज़रिए उन लोगों को मेन मेन स्ट्रीम से जोड़ जोड़े रखना यह हमारा काम है जैसे कि जैसे कश्मीर के बच्चे हैं तो वो मराठी में गाना गाया जैसे हमारे महाराष्ट्र के लोग हैं वो कश्मीरी में गाना गाया इस तरीके से हमारा काम चल रहा है म्यूज़िक का अभी इसके स्टूडियो के पहले भी आपका यूट्यूब के ऊपर बहुत से स्टूडियो में गाना गाया है जी तो उसका उसके बारे में आप क्या बताएंगे कैसा कैसा उनको आपने सपोर्ट किया है और उसने कैसा ग्रोथ किया है जैसा कि आप सबसे पहले जानते हैं शहीमा अख्तर जो कि मेरी वाइफ हैं और अभी माज़े माज़ी प्रिंटिंग उन्होंने किया था तो लगभग 20 मिलियन के लगभग व्यूज़ हैं उसमें ठीक है कश्मीरी होकर उन्होंने मराठी में गाना गाया यहाँ तक कि शहीमा ने कश्मीरी में प्लस मराठी में तो अलग अलग लैंग्वेज में वो गाना गा रहे हैं ऐसे हमारा एक तोिरर अली है जो चिनाब वैली से है अभी जो कश्मीर को जोड़ने के लिए एक पुल बना है रेलवे ब्रिज बना है वो उस एरिया से बिलोंग करता है तो उसने भी अभी एक मराठी में गाना गाया ऐसे ही हमारे महाराष्ट्र की एक हैं प्रांजलि निवासकर करके नासिक के रहने वाली उन्होंने कश्मीरी में गाना गाया तो इस तरीके से हम लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं म्यूज़िक ये सरीक जो कलाकार है ये यहाँ पे अभी शिक्षा ले रहे हैं रेसिडेंशियल है या उनके उनके जो भाग है उधर रह के ये स्टूडियो के लिए काम करेंगे कुछ लोग रेजिडेंशियल भी हैं कुछ वहाँ रह के भी काम कर रहे हैं और कुछ यहाँ पर शिक्षा भी ले रहे हैं ऐसे अलग अलग आप कितने दिन से ये संस्था के लिए जुड़े हुए हैं मुझे लगभग पांच से छह साल हो गए हैं इस संस्था में आशा पद्धति ने ये जे का स्टूडियो च काम है ये जी लोग है ये एक्चुअली काश्मीरी है पुणे मधे अतिशय नवीन नवीन शिक्षण घेत ये एल्बम मराठी गाने आज काश्मीरी मुलांकडून मुलींकडून जे काही म्हणलं जाते आहे त्याच्यामध्ये पण खूप त्यांची करावी तेवढी स्तुती कमी आहे तर या टॉपन्यूज पुणेच्या माध्यमातून मी आपला सर्व प्रेक्षकांना हे आवाहन करतो की या ठिकाणी या स्टुडिओ पहा आणि या स्टुडिओतून जे काही तुम्हाला शिकण्यासारखं का आहे ते शिकून सरद शिक्षण संस्थेचं जे नाव आहे ते नाव देशामध्ये सगळीकडं पस कसे पसरवेल त्या संदर्भामध्ये आपण त्याचा लाभ घ्यावा टॉप न्यूज पुण्यासाठी कैलास गायकवाड अशाच नवनवीन बातम्या व घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलला लाईक शेअर व सबस्क्राइब करा टॉप न्यूज पुणे जाहिराती व बातम्या देण्यासाठी संपर्क मुख्य संपादक कैलास गायकवाड